RGB लाइट के साथ। आवाज सुन रहे हैं? 2 बटन आपको एक यहाँ मिलेंगे। फंक्शन के साथ जब हम डेल को प्रेस करेंगे तो हमारी लाइटिंग भी चेंज होगी। इस बटन के थ्रू मैं अपने कलर्स कॉम्बिनेशन चेंज कर सकता हूँ। लड़का लेकर के आ गया एक जबरदस्त एडिटिंग सेटअप। ये देखो, मैंने नए कीबोर्ड एंड माउस मंगाए और वो भी बहुत ही कम प्राइस में। मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर दूं। सबसे पहले मैं इसके बारे में कुछ बता देता हूं आपको। मैकेनिकल कीबोर्ड माउस विद RGB लाइट के साथ बहुत ही सस्ते पड़ गए मुझे। बाद हमारे पास ये इसके अंदर HP का निकलेगा माउस कीबोर्ड और ये हमारे पास बिल आ जाता है एक छोटा सा। ओके, तो इनको करते हैं साइड थोड़ा और हम करते हैं अब अनबॉक्सिंग। तो ये था हमारा HP का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK 320। अगर मार्केट प्राइस की अगर हम इसकी बात करते हैं तो करीब आपको 2800 रुपए का मिलता है। मुझे ऑफर में मात्र 1300 रुपए का ये मिला। और ये इसके साथ हमारा एक HP का गेमिंग माउस भी मिल चुका है हमारे पास। तो इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं जल्दी से हम। और अनबॉक्सिंग, ये देखिए यहाँ एक केबल की क्वालिटी भी आप देखेंगे काफी जबरदस्त दी हुई है। आवाज सुनना, आप इसी का फैन हो गया था मैं आवाज का। देखो, आवाज सुन रहे हैं? ये हमारा इसी का फैन हूं मैं। और इसके बाद हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं अपने एक माउस की। तो जबरदस्त होने वाला है माउस। और ये क्या बात है, ये देखिए एकदम VIP वाला माउस। ये देखिए आप, यहाँ 2 बटन आपको एक यहाँ मिलेंगे, एक स्क्रॉल यहाँ मिलेगा, एक बटन ये मिलेगा, एक ये 3 और 2 बटन आपको यहाँ मिलने वाले हैं। अभी इनकी RGB लाइट भी हम ऑन करके आपको दिखाएंगे। तो हमने प्लग इन कर लिया अपने कीबोर्ड और माउस और बेहतरीन सी इसके अंदर बहुत ही जबरदस्त लाइटिंग है RGB। तो इस साइड से आप देखेंगे फंक्शन के साथ जब हम डेल को प्रेस करेंगे तो हमारी लाइटिंग भी चेंज होगी। और आवाज तो औसम है, देखो। देन अब हम कर लेते हैं अपने माउस की बात। कुछ माउस का लुक कुछ आपको ऐसा मिलेगा और इसके भी हमारे पास कलर्स कॉम्बिनेशन, ये देखो आप, इस बटन के थ्रू मैं अपने कलर्स कॉम्बिनेशन चेंज कर सकता हूँ। अमेजन पर जाकर के आप बहुत ही बेस्ट प्राइस में इनको ले सकते हैं। 1780 रुपए के मात्र आपको दोनों चीज मिल जाएंगी। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा इन दोनों कीबोर्ड और माउस का, तो आप वहां से भी जाकर के परचेज कर सकते हैं। तो आज के ब्लॉग को बाय बाय करते हैं। कैसा लगा ब्लॉग बताइए कमेंट में, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।